एक बार एक बंदर जंगल में घूम रहा था। उसे पेड़ के नीचे एक घड़ा मिला जिसमें मीठे आम भरे थे। बंदर ने हाथ अंदर डाला और बहुत सारे आम पकड़ लिए। लेकिन जब उसने हाथ बाहर निकालना चाहा तो घड़ा छोटा था, हाथ फंस गया। बंदर रोने लगा। तभी एक बुद्धिमान कछुआ बोला, लोभ छोड़ो, तभी छूटोगे। बंदर ने कुछ आम छोड़े और हाथ आसानी से बाहर आ गया।